क्या सर? सर रिजेक्ट सर आप एक बार चेक तो कर लीजिए। सर मेरे बहुत नहीं है प्लीज सर एक बार चेक तो कर लीजिए जो बहुत नहीं है सर। यार आप 2 मिनट तो रुको सर। सर प्लीज सर एक बार देखिए सर बहुत नहीं है सर। सर बहुत नहीं है सर कसम से सर बहुत मैं मुश्किल से यहाँ रख जाऊँ सर। एक बार देखिए सर आप देख तो ले मुझे अच्छी सर आप एक बार सुन तो ले सर। सर यार एक बार सुन तो ले यार। मैंने मेरे को बहुत जॉब की नीड है यार। कर रहे हो तो 2 लाख रुपए तो तुम्हारी मैं कोई सेटिंग क्या 2 लाख। 2 लाख? हाँ तुम गरीब हो इसलिए तुम्हारे 2 लाख है। 2 लाख रुपए तो तुम्हारी मैं